आज हम जा रहे हैं ब्लू माउंटेन्स। जैसे कि ये दर्द भरा आदमी आ चुका है यहाँ पे। दर्द भरा नहीं, जॉयफुल। ओह जॉयफुल, ये संगीतकार। और आप देख सकते हैं आ रही है चीरते हुए इस आंधी को, और हमारी फट भी रही है हल्की हल्की, ऐसा नहीं है, डर सा तो है। ये रोड साफ हो गई क्योंकि यहाँ पे घर है। छोटा टाउन आ चुका है। तो आज कहाँ जा रहे हैं हम? ब्लू माउंटेन्स। किस लिए? स्कीइंग करने। देख, मेरे कल एक फ्रेंड गई थी, हाँ तो उसकी स्टोरी देखी तो हमने पूछा स्कीइंग हुई है, तो उसने बोला हाँ देखते हैं आज के क्या नज़ारे हैं। और आप नज़ारों का लुत्फ़ उठाइए, हम तो उठा ही रहे हैं, आप भी देखिए। मनाली शिमला कुल्लू मनाली घूमिए, बर्फ़ देखिए और हवा खाइए। आ जाए हैं ब्लू माउंटेन्स और स्कीइंग करने, और आगे देखते हैं क्या क्या है यहाँ पे, क्योंकि हमें भी कुछ नहीं पता अभी। हमें तो भी नहीं पता था पार्किंग फ्री है। बहुत खूबसूरत है। और यार ये मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोविड केस आ रहे हैं। थोड़ा यूरोपियन स्टाइल है, जैसे कि जो अपना रोड है और जो डेकोरेशन है उसमें बहुत ज़्यादा अच्छी है। कम विद अस। और हम लास्ट टाइम हम लोग यहाँ पर नहीं आए थे क्योंकि हमें इतना आइडिया नहीं था कि जब आप एक्सप्लोर नहीं करते आपको पता नहीं होता कुछ। तो आज ठंड बहुत ज़्यादा है, अभी स्नोफॉल हो रहा है। और ब्लू माउंटेन्स हमारे घर से आई थिंक 150 या 160 किलोमीटर है। और यहाँ से आप अपने ये स्की के जो भी इक्विपमेंट से रेंट के लिए कर सकते हो। यहाँ पे मेरे कोविड रेस्ट्रिक्शन है तो इन्होंने ये पैम्पलेट लगा रखा है, इसको स्कैन करवा। आप यहाँ से रेंट कर सकते हैं। तो खुद को रजिस्टर करके एक बार, उसके बाद अंदर पे कर दो, राइट? या मगर बात ये है कि $100 इक्विपमेंट्स के और $100 ये जो राइड है जा रही है ऊपर, या इसके जो राइड है उसके $100 है। आई थिंक मे बी अनलिमिटेड है। अभी तो भाई अंदर गया पूछने के लिए कि क्या हिसाब किताब है, इसका पता लगेगा कितना कितना रेंट है। वैसे अभी बाहर पूछा हमने, जो गाइड करते हैं उन्होंने बताया $100 इक्विपमेंट का, $100 के। बाकी देखते कितने कितने घंटे के लिए ये सब चीज़ें।
हमारा प्लान था यहाँ पर स्कीइंग का, जो कि हमें शायद ड्रॉप करना पड़ेगा क्योंकि हमें इस चीज़ का आइडिया नहीं था कि यहाँ पर ऐसा कुछ होने वाला है। हालांकि स्नो दिखा रहा था बट स्टॉर्म का कोई आइडिया नहीं था। तो आप देखिए हवा तेज चल रही है और ये सब जम चुका है। इट्स नॉट स्नोइंग, पूरा जम चुका है। यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है और ज़्यादा बर्फ हो रही है। अब आए थे यहाँ पे स्कीइंग करने मगर बर्फ नहीं है। अब मेरे को ठंड लग रही है। गाइस आज का स्की का प्लान तो हमारा कैंसिल हो चुका है क्योंकि यहाँ पर स्नो स्टॉर्म आ चुका है। हम वेदर देख के आए थे मगर उसमें स्नो स्टॉर्म का निकला होता है, अराउंड 50% स्नो लिखी हुई थी। तो आज का तो कैंसिल हो चुका है। नेक्स्ट टाइम देखते हैं, हम ब्लू माउंटेन फिर से आएंगे और फिर से स्की का प्लान बनाएंगे। ओवरऑल तो एक्सपीरियंस अच्छा रहा, मगर बस बात वही रही कि ठंड ये स्नो स्टॉर्म आ चुका है और फिर उसके बाद अब पूरा स्पॉइल से ही लग रहा है। अब घर वापस जाएंगे और देखते हैं, ड्राइव करना भी थोड़ा हार्ड हो जाएगा क्योंकि सारा आउटर है और रोड भी पूरी स्नो से ढक जाती है। चलो विंड की स्पीड भी काफ़ी अच्छी है। तो अब नेक्स्ट टाइम देखते हैं, मार्च में देखते हैं क्योंकि मार्च में भी स्नो अच्छी खासी पड़ती है, मगर स्कीइंग तो होती रहेगी। तो हो सकता है फिर से एक नया ब्लॉग आए इसी ब्लू माउंटेन्स के ऊपर, ब्लू माउंटेन रिटर्न। या ब्लू माउंटेन रिटर्न। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। सी यू, बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय। बाय बाय, टेक केयर।